ब्राजील की ऐसी जगह है जो देखने में अनरियल लगती हैं लेकिन ये वर्ल्ड में एग्जिस्ट करती हैं। नंबर 1 रियो डी जेनेरो। यह साउथर्न हेमोस्फीयर में सबसे अधिक देखे जाने वाले शहरों में से एक है और यह अपनी नेचुरल सेटिंग कार्निवल जैसे बाल्नेरियो समुद्र तटों के लिए जाना जाता है। नंबर 2 बोनीटो लेक। इस लेक में क्रिस्टल साफ पानी वाली नदियाँ, गुफाएं, 480 से भी अधिक बर्ड स्पीसीज और फ्लोरा इसे बेहद खास बनाते हैं। नंबर 3 लेन को स्मारन हेंसेस या रेत के टीलों के सबसे बड़े क्षेत्र के रूप में जाना जाता है। इसमें 155,000 हेक्टेयर क्षेत्र शामिल है जिसमें 90,000 में मोबाइल टीले और इन टीलों द्वारा निर्मित लैगून शामिल हैं। इसके टीलों की डिजाइन बहुत खूबसूरत लगती है।